पापा ने कहा, दादा के जमाने का प्रेस रखा हुआ है, अगर इसको बना लो तो प्रेस करने के लिए हो जाएगा। तो लड़के ने क्या किया, उसे अच्छी तरह से साफ करके रस्ट रिमूवर पूरे प्रेस में लगाकर 17 घंटे के लिए रख दिया। फिर उसके बाद उसको अच्छी तरह से साफ करके रिवीलर से रगड़कर आगे देखने से पहले कि प्रेस कैसे तैयार होता है और कैसा लगता है पैसे से प्यार। तो सभी करते हैं। अगर अगर आप अपने मम्मी पापा से प्यार करते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और लाइक कर देना। तो ये देखो, एकदम नया प्रेस बन गया है, ऐसा लगता है बाजार से अभी खरीद के लाए हैं। तो अब हम प्रेस करते हैं, बहुत मजा आ रहा है।